नमस्ते दोस्तों, आजमर्रा की जिंदगी में क्या आप भी परेशान हैं? स्ट्रेस, इंसोम्निया, डिप्रेशन, मेमोरी लॉस, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, वीक डाइजेशन, हेडेक, हाइपरटेंशन जैसी कई आदि बीमारियों से? चलिए बने रहिए। आज मैं बताने जा रही हूँ आपको आयुर्वेद की ऐसी पावरफुल एक हर्बल रेमेडी जो आपकी जिंदगी बदल देंगे। स्टे ट्यून्ड। चलिए हम जानते हैं वो आयुर्वेदिक पावरफुल हर्ब क्या है। इसका नाम है शंखपुष्पी, जिसके आयुर्वेद संहिता में बहुत अच्छा वर्णन है। ये एक ब्रेन टॉनिक है, नर्व टॉनिक है, रिलैक्सेंट है, हमारे डाइजेशन को अच्छा करता है, हमारे मानसिक संतुलन या कोई भी ऐसी विकार हो सबको अच्छा करता है। कफ कोल्ड के लिए बहुत ही अच्छा है। शंखपुष्पी को हम अपराजिता, नीलकंठ, सादा पुष्पी जैसे कई आदि नामों से जानते हैं। ये एक बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी, स्ट्रेस रिलीवर, ब्रेन टॉनिक, नर्व टॉनिक, ब्रेन सेल रिजुविनेटर्स, डाइजेशन में आदि हेल्प करता हो और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को क्योर करता हो, हाइपरटेंशन जैसी कई आदि बीमारियों में बहुत लाभदायक है। चलिए देखते हैं इसको बनाने की विधि। Take a fresh glass, put some blue pea flowers over it, pour some hot boiling water, let it sip, close the glass with a lid. Let it sit for 10 minutes. Now it's been 10 minutes. So see the clear blue liquid. Now we're gonna open the lid and see. All the color has been infused. It's ready to drink, friends.